A very good morning, children. How are you all? Welcome to the psychology classroom. So, children, we are discussing some of the objective type questions. So, that's what we are going to discuss about today also. Okay? First of all, I should write down the date and all. I hope the date is visible to you all. Okay, I should write it above. Okay, it's 7/9/21. Class 12C. Subject. What to say, children? I think there should not be anything which I had not discussed with you. I had discussed with you each and everything. मैंने आप सभी से सारी चीजें discuss की हैं. कोई ऐसी चीज नहीं है जो discuss नहीं हुई है. तो सभी चीजें discuss की हैं. मैंने आपको सभी चीजें बताई हैं कि क्या करना है. बस यही है बच्चों. Please focused हो जाइए. Please be focused. And whatever the teacher is telling you to do, please do it. Okay? So, I'm discussing with you the chapter for making life challenges. Meeting life challenges, which is a stress chapter. Okay, meeting life challenges. Okay, I should write down here also, business fees. So I should write it here, meeting life challenges. Fine, this is the chapter name, meeting life challenges. So I am discussing with you the objective type questions. Objective type questions. Thank you. I hope the board is visible to you all, children, properly. Okay. So, I'm solving these questions from the book Move Fast with Psychology. So basically from this book everything will be covered of you. Take it. You don't require any kind of other supplement or any other kind of resources. So काम हो जाएगा इसमें. Done. So now up to the question number 17 I had discussed with you. That question number 17 is blaming friend for bad habit is problem focused coping. So it is true or false? So the answer of this question is false. So up to the 17 question हमने discuss कर लिया. Now moving to the question number 18. अगर आप last video देखोगे तो 17 तक discuss किया है. Yesterday video नहीं, day before yesterday की मैं बात कर रही हूँ. So on the date of 2. Sorry, not 2. Today is 6. So, on the date of... today is 7. So, on the date of 4. On the date of 4, I had covered up to the chapter question number 17. So, 4 ki date mein aapko question number 17 tak dikhega. Uske baad, yesterday, I had discussed with randomly some of the questions from this chapter. So now today I am going ahead which I discussed on the date of 4. On the date of 4. Theek hai? So up to the 17 I have discussed. So aage badhenge question number 18. Question number 18. I hope the board is properly visible.
आपको मोर डिटेल्स है, पूरा विजिबल हो रहा है अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 18, द प्रोसेस ऑफ इमोशनल, द प्रोसेस ऑफ इमोशनल अनबर्डनिंग is known as dash. तो बताइए आंसर चिल्ड्रेन, आपको आंसर्स मालूम है? इमोशनल अनबर्डनिंग यानी इमोशन को अनबर्डन करना एक प्रोसेस है। द प्रोसेस ऑफ इमोशनल अनबर्डनिंग इज नोन एज, इसे हम क्या कहेंगे? इट इज नोन एज कैथारसिस, CATHARSIS, CATHARSIS, कैथारसिस। क्वेश्चन नंबर 19, The process of emotional unburdening is known as catharsis. क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं। The study that focuses on the study that focuses on the study that focuses on the link between the brain mind and immunity system. This called dash. Study जो कि focus करती है brain, mind और immune system, उसे हम क्या कहते हैं? Yesterday I asked this question also, but in different way. So you will be able to answer now. आप answer कर लेंगे इस वाले। So the answer of this question is here. The options are given to you. इसके लिए options भी दिए गए हैं। The first option is neuroimmunology. So it come under the MCQs. Neuroimmunology, psychoimmunology, psychoimmunoneurology. और लास्ट साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी। सो व्हाट विल बी द आंसर चिल्ड्रन, बताइए। यू हैव द फोर ऑप्शंस। आई होप द बोर्ड इज प्रॉपरली विजिबल टू यू ऑल। यू विल बी एबल टू सी द बोर्ड प्रॉपरली एंड सी द क्वेश्चंस। सी ऑप्शंस इसी तरह से दिए जाते हैं विच मेक यू कन्फ्यूज्ड। यू नो द आंसर, आपको आंसर पता होता है, बट एमसीक्यू दे देने की वजह से आपका माइंड थोड़ा सा कन्फ्यूज हो जाता है। आपको लगता है कि हो सकता है ये भी आंसर होगा, ठीक है? सो व्हाट विल बी द आंसर? सो द प्रॉपर आंसर इज डी, साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी।
So around some of the question I had discussed with you from the chapter 3rd objective type question. So moving to the discussion of the next questions. Okay. See, so many things we have discussed up to the personality traits of hardiness, our control, commitment and challenge, psychoneuroimmunology focuses on the link between mind, brain and immune system. The study that focuses on the link between mind, brain, immune system is called psychoneuroimmunology. तो यहाँ तक तो हमने डिस्कस किया था साइकोन्यूरोइम्यूनोलॉजी. तो साइकोन्यूरोइम्यूनोलॉजी ऑलमोस्ट वी हैव कवर्ड. पर्सनालिटी ट्रेट ऑफ हार्डिनेस ये भी मैंने आप सभी से डिस्कस किया था, बट आई हैड आस्क्ड इट इन अ डिफरेंट वे. आई आस्क्ड विच ट्रेट इज हैविंग द क्वालिटी ऑफ कमिटमेंट, कंट्रोल एंड चैलेंज. सो द आंसर इज हार्डिनेस. But here already given the trait, personality trait of hardiness are control, commitment and dash. Okay? Okay, so you will write down this question also. Personality trait of hardiness are personality trait of hardiness are commitment. Personality trait of hardiness are personality traits of hardiness are commitment, control and dash. Write down the question. So the answer of this question is challenge. This is a question, children, I had discussed with you so many times. So I just hope now aapko ye properly learn ho gaya hoga. You don't have any kind of difficulty. Hardiness ek personality trait hoti hai, jiski characteristics hoti hai ki wo aise log jinki personality trait hardiness hai. So aise log bahut hi committed hote hain. और उनमें जो ट्रेट्स होता है लाइक वो बहुत ही कमिटेड होते हैं, कंट्रोल होते हैं और चैलेंजिंग होते हैं. हाईली कमिटेड होते हैं, कंट्रोल होते हैं और चैलेंजिंग होते हैं. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन. द गोल्स ऑफ स्ट्रेस मैनेजमेंट ट्रेनिंग आर टू The goals of stress management training. Write down the question, children. The goals of stress management training. Stress management training का goal क्या होता है? मतलब क्यों हमें stress management की training दी जाती है? उसका goal क्या है? ठीक है, what is the goal? So the goals for stress management training are two. The goals for stress management. The goal of stress management training. The goal
tools of stress management training are two dash. स्ट्रेस मैनेजमेंट ट्रेनिंग का रोल क्या होता है? द रोल ऑफ स्ट्रेस मैनेजमेंट ट्रेनिंग आर टू डैश. यू हैव एन ऑप्शन एंड सिक्योर्स क्वेश्चन आर देयर. सो ए बी सी एंड डी. ए ऑप्शन इज रिड्यूस हाई लेवल्स ऑफ muscular tension. Check it. This is an option A. B option is identify and reduce triggers using problem solving strategies. Using problem solving strategies. A, B, two options are there. Okay, my shadow is coming, so first of all you write down the question. So A option is here, B option is here, C option I'm writing over here. C option is identify and change cognitive distortion. D option is all of the above. So what this question is asking to you, what this question is demanding to you. Children, कभी कभी क्या होता है, sometime it happen कि मुझे हमें लगता है we understand that we know each and everything, but इसके just opposite होता है. Sometime it happen कि उसके just opposite चीज़ें होती हैं. ठीक है, हमें ऐसा लगता है कि हमें सारी चीज़ें आती हैं, but ऐसा हो जाता है कभी कभी we get confused. ओके, हम confused हो जाते हैं. और and especially when the options are given MCQs दिए होते हैं, तो हम confused हो जाते हैं between the options. Okay, so question आप बहुत क्लियरली पढ़ेंगे और ट्राई टू रीड द टू टाइम्स द ऑप्शंस. जो भी ऑप्शन दिए जा रहे हैं उसको एक से दो बार ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करेंगे. क्वेश्चन है आपका, द गोल ऑफ स्ट्रेस मैनेजमेंट ट्रेनिंग आर टू. स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए ट्रेनिंग दी जाती है, तो इसका उद्देश्य यानी गोल क्या होता है, क्यों हम लोग देते हैं. इज इट अ रिड्यूस हाई लेवल ऑफ मस्कुलर टेंशन, या आइडेंटिफाई और रिड्यूस ट्रिगर यूजिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग स्ट्रेटजी, और आइडेंटिफाई एंड चेंज कॉग्निटिव डिस्टॉर्शन, और ऑल ऑफ द अबव. सो ऑब्वियसली द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज बी, ऑल ऑफ द अबव. इन सारी चीज़ों को करने के लिए हम लोग स्ट्रेस मैनेजमेंट ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं. फाइन, प्लीज नोट इट डाउन दिस आंसर एंड क्वेश्चंस. द टू क्वेश्चंस आई हैव रिटन ओवर हियर. ओके, आई जस्ट होप आपने लिख लिया होगा. सो नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट पार्ट. ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन, नाउ द नेम विच आई एम गोइंग टू राइट इट, इट इज अ नेम ऑफ ए साइकोलॉजिस्ट. MEICHEN BAUN. उनको आप पढ़ेंगे माइक.
Michael Baum in 1985 suggested that some cognitive therapy Michael Baum, 1985, suggested that some cognitive therapy could be combined with behavioral intervention. What did he call his approach? ठीक है, first of all children you write down the question. So I will explain to you. तो आपको क्वेश्चन दिख रहा है, माइकल बॉम इज अ नेम ऑफ ए साइकोलॉजिस्ट. उन्होंने सजेस्ट किया कि कुछ कॉग्निटिव थेरेपी जो है ये कुड बी कंबाइंड विद द बिहेवियरल इंटरवेंशन. ये इनका सजेशन था कि कुछ कॉग्निटिव थेरेपी जो है वो कंबाइंड हो सकती हैं बिहेवियरल इंटरवेंशन के साथ. व्हाट डिड ही कॉल हिज अप्रोच, उनके अप्रोच का क्या नाम है. उन्होंने ये कहा कि कुछ कॉग्निटिव थेरेपी हैं जो कि बिहेवियरल इंटरवेंशन यानी बिहेवियर मॉडिफिकेशन के साथ कंबाइंड हो सकती हैं. ठीक है, इस अप्रोच का नाम बताना है. सो आप आंसर कर सकते हैं. सो आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज, याद रख लीजिए बेटा, इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. सो आंसर इज स्ट्रेस इनऑक्यूलेशन थेरेपी. स्पेलिंग रॉन्ग नहीं करेंगे, ठीक है. स्ट्रेस इन ऑक्यूलेशन थेरेपी, ठीक है. तो ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि माइकल बॉम ने एक थेरेपी दी थी, व्हाट डज इट नेम, उसका नाम क्या था. इट्स नेम इज स्ट्रेस इनोक्यूलेशन थेरेपी. ठीक है, चल मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द टेक्निक यूज्ड इन इमोशन फोटोस्कोपिंग. सो राइट डाउन, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा है. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ टेक्निक used in emotion focus coping. ये क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहे हैं ये हमेशा याद रखते हैं. बच्चे जो हैं कंफ्यूज यहीं पे ही होते हैं. कैसे कंफ्यूज होते हैं, ये भी पूछा है कि आपको इन ऑप्शन में से बताना है कि इमोशन फोटोस्कोपिंग क्या है. आपको ये बताना है कि इनमें से इमोशन फोकस कौन नहीं है. नॉट को एक्चुअली क्या होता है, यूजली हम इग्नोर कर जाते हैं अक्सर. मोस्ट ऑफ मोर ऑफन ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं वेयर नॉट इज यूज्ड. ऑप्शंस दे रहे और बोलेगा कौन सा इसमें से नहीं है. इट वाज नॉट आस्क्ड कौन सा है, इट वाज आस्क्ड कौन सा नहीं है.
So which one of the following not a technique used in emotion focused coping? So first of all, children, you should know about the coping strategy. See, there were the coping strategy divided into two psychologists. One is Endler and Parker has given, and one is Lazarus and Portman. So Endler and Parker ने जो दिया उन्होंने three coping strategy बताए. Task oriented, emotion oriented and avoidance oriented. Task oriented यानी कि को ये क्या है, पहले तो आप ये समझो ये क्या है. जैसे फॉर एग्जाम्पल इफ एनी काइंड ऑफ स्ट्रेसर केम टू यू, एनी काइंड ऑफ स्ट्रेसर केम टू यू, ओके. सो जब भी कोई स्ट्रेस हमारे सामने आता है, इफ एनी काइंड ऑफ स्ट्रेसफुल सिचुएशन केम टू यू, ठीक है, जब हमारे सामने कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन आती है तो उस समय आप किस तरीके से कोपिंग करते हैं उस स्ट्रेस का. टास्क ओरिएंटेड करते हैं यानी जो प्रॉब्लम है उस पर फोकस करके उसको प्रॉपरली सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, या इमोशन ओरिएंटेड कोपिंग स्ट्रैटेजी करते हैं यानी इमोशंस का यूज करते हैं. वाइप आउट योर इमोशन. स्ट्रेस जब भी आता है तो उसकी कोपिंग कैसे करते हैं ये डिपेंड करता है पर्सन पर. कोई कोई पर्सन टास्क ओरिएंटेड करता है, बट कोई पर्सन इमोशन ओरिएंटेड करता है, कोई अवॉइडेंस करता है मतलब इग्नोर करता है, ठीक है. सो सबसे बेस्ट होता है टास्क ओरिएंटेड कोपिंग करना. तो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा गया कौन सा इसमें से इमोशन फोकस्ड कोपिंग नहीं है. सो यू राइट डाउन द ऑप्शन ऑल्सो. फर्स्ट सीकिंग सोशल सपोर्ट टू वेंट, सीकिंग सोशल सपोर्ट टू वेंट फीलिंग्स, सीकिंग सोशल सपोर्ट टू वेंट फीलिंग. सेकेंड एक्सरसाइजिंग कॉशन. थर्ड सेल्फ ब्लेम. आई नो बहुत क्लियर तो आपको नहीं हो रहा होगा बेटा. फर्स्ट आई क्योंकि शैडो हो रही है तो इतना भी डिफिकल्ट नहीं है. सबसे पहला ऑप्शन है सीकिंग सोशल सपोर्ट, ठीक है. आई एम डिटेटिंग इट ऑल्सो. सीकिंग सोशल सपोर्ट लेना ताकि अपनी फीलिंग्स तो बाहर आ सके, वेंट फीलिंग. सेकेंड एक्सरसाइजिंग कॉशन. कॉशन मतलब होता है नेसेसरी प्रिकॉशंस, जैसे मेजर्स लेना, प्रिकॉटिव मेजर्स लेना. सी इज द सेल्फ ब्लेम, ठीक है, अपने आप को ब्लेम करना. एंड डी इज एस्केपिज्म. तो कौन सा एस्केपिज्म मतलब होता है भागना, किसी भी चीज़ से भागना. एस्केप से बना है एस्केपिज्म, एस्केप से बना है ई एस सी ए. स्पेलिंग करेक्ट कर लेंगे. ESCAPISM, ठीक है. स्केप से बना है, स्केप वर्ड जो है उससे बना है स्केपिज्म. स्केप वर्ड से एस्केप मतलब भागना, एस्केप कोई काम से भागना, उससे बना है स्केपिज्म. तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा इमोशन फोकस कोपिंग टेक्निक नहीं है, कौन सा इमोशन फोकस कोपिंग टेक्निक नहीं है. तो ऑब्वियसली फर्स्ट तो है सीकिंग सोशल सपोर्ट, ये इमोशन फोकस का ही है. एक्सरसाइजिंग कॉशन, सेल्फ ब्लेम, एस्केपिज्म क्या होगा. ऑब्वियसली एक्सरसाइजिंग कॉशन जो है वो इमोशन फोकस कोपिंग नहीं है. अपने आप को ब्लेम करना वो भी एक इमोशन फोकस कोपिंग है. सोशल सपोर्ट लेना वो भी एक इमोशन फोकस कोपिंग है. और भागना ये भी एक इमोशन फोकस कोपिंग है. बेसिकली भागना जो है स्केपिज्म अवॉइडेंस में भी आएगा, ठीक है. तो यहाँ पे आंसर इस क्वेश्चन का ये होगा एक्सरसाइजिंग कॉशन. ये जो है प्रिवेंटिव मेजर्स लेना,
ये जो है ये इमोशन फोकस्ड कोपिंग नहीं है, ये है टास्क ओरिएंटेड कोपिंग. ठीक है, सो आई होप अप टू दिस वन आई हैव डिस्कस विद यू. नेक्स्ट क्वेश्चन आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू इन द नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू सो मच चिल्ड्रन फॉर ऑब्जर्विंग दिस वीडियो. थैंक यू.